ये सब चीज़ें खा लेता हूँ, सैलड खा लेता हूँ, सूप पी लेता हूँ। अगर भूख लगे तो कोशिश करता हूँ 6:30 बजे के बाद खाना नहीं खाऊँ, वो अन्न उसके बाद मैं बंद कर देता हूँ। और मैं समझता हूँ एक तो इसमें लेट नाइट के अंदर जो आप अपने शरीर को जितनी तकलीफ पहुंचाते हो उससे ज़्यादा तकलीफ कभी नहीं हो सकती। बिकॉज रात को जब आप 10 बजे 11 बजे खाना खा के सो जाते हो तो 3.5 घंटे 4 घंटे लगते हैं आपके पेट को उसे डाइजेस्ट करने के लिए। तो आपका सारा शरीर सो रहा होता है सिवाय आपके